तो इसकी ये चैनल में साउंड कम है, साउंड आ रहा है दोस्तों। वर्ल्ड कप में आज भारत और बांग्लादेश के बीच भिड़ंत। ठीक है, और दूसरे चैनल में देखते हैं। बड़ी खबर का गाजा इजराइल बॉर्डर पर आईडीएफ काफी सक्रिय है। गाजा बॉर्डर पर टैंकों की तैनाती भी बढ़ा दी गई है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है कि नए से वीडियो में। तो आज की वीडियो में दोस्तों आज हम करेंगे एम्पलीफायर जो है मेरे पास आया हुआ है एक सेटअप बॉक्स, जो कि इसमें एम्पलीफायर से ऑडियो का जो उसका प्रॉब्लम है तो उसको सही करेंगे हम। तो चलिए दोस्तों फटाफट से, हर वीडियो आपके लिए कुछ ना कुछ यूनिक होते ही रहते हैं। तो देख लेते हैं दोस्तों क्या गलती है, क्या इसमें मिस्टेक है। सबसे पहले तो ये देखिए दोस्तों, एक तो यहाँ पे सब जुगाड़ू वाला काम करके रखे हैं। ये भी देखिए दोस्तों, सोल्डिंग नहीं हो पाया तो जुगाड़ करके रखे हैं। और एक तो देखिए दोस्तों, ये कंपनी से हुआ है कि क्या हुआ है, इसमें जो आउटपुट सेक्शन है देखिए दोस्तों, ये कनेक्शन पूरी तरह से रॉन्ग है। ठीक है, तो एक पॉइंट इसका छोड़ा गया है, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं प्लस माइनस रहता है। जो भी नॉर्मल क्या होता है दोस्तों, एक स्पीकर का वायर लेके प्लस में माइनस में दे देते हैं, लेकिन इसमें देखिए दोस्तों प्लस माइनस में देने से भी आपका ये बजेगा है नहीं, क्योंकि इसके अंदर में वायरिंग गलत है। ठीक है, एक पॉइंट में आपको नेगेटिव सप्लाई दोनों का दे दिए हैं, और एक तरफ से दोनों में जहाँ पे प्लस माइनस कनेक्शन होना था उसमें आपको दो वायर यहाँ पे लाके लगा दिया है। ये एक मिस्टेक है, ये एक मिस्टेक है, और कहीं ना कहीं मिस्टेक होगा। तो ये मिस्टेक को सुधारेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं। जो जो साफ करना है, जो करना है कर देंगे, इसको चकाचक करेंगे और अच्छे से इसको बजाएंगे। ठीक है, जो जो मिस्टेक दिख रहा है वो सबको मैं हटा देता हूँ, और उसके बाद फटाफट से मतलब काम करना है तो अच्छे से काम करेंगे, नहीं करना है तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है, एक 19-20 होगा तो फिर आपको ही दिक्कत होगा, कस्टमर का दिक्कत होगा, नाम खराब होगा। ठीक है, तो ये सब जुगाड़ हटा लेते हैं सिस्टम। तो देखिए दोस्तों, बिना टेप का भी यहाँ पे काम चला दे रहे हैं। ठीक है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए हमको। नीचे से स्क्रू खोल सकते हैं इसका एम्पलीफायर का, जो कि है 6283 बोर्ड लगी है 6283। ठीक है, और ये 2 चैनल में है, और इसमें जो है एक चैनल का काम पे लिया गया है। ये प्लस माइनस का है, रेड एंड ब्लैक कलर का। ये जो 2 कैपेसिटर लगी हुई है दोस्तों, 2 कैपेसिटर में आउटपुट गया है ग्रीन एंड वाइट, जो कि लेफ्ट राइट के लिए है। गलत वायरिंग किया गया है, और यहाँ पे जो है ये बॉडी से ग्राउंड उठाया गया है। इधर का जो वायर है उसको निकाल के इधर से जोड़ना है। तो आप इसमें लेफ़्ट राइट के लिए अलग अलग भी दे सकते हैं, या एक ही चैनल पे भी दे सकते हैं। ठीक है, जिसमें इस तरह से दिया गया है एक चैनल में। ठीक है, ये इधर का इनपुट हो गया, और जो आउटपुट है उसको सही करना है, और देखते हैं क्या मिस्टेक होगा और कहीं पे। तो ये भी वायर टूटा हुआ है। ठीक है, रेड एंड येलो को 2 चैनल को एक में कंबाइन किया गया है यहाँ पे। ठीक है, और ये ब्लू में जो इनपुट हो रहा है वो गया है इस वाली वॉल्यूम के साथ, और उसमें बेस ट्रबल कंट्रोल होगा। और उसके साथ ये जो वायर है वो निकला हुआ है, जो कि इनपुट लाइन है, उसको भी हम सोल्डिंग कर देते हैं दोस्तों। इधर का जो है वो वायरिंग देख लीजिए आप किस तरह से वायरिंग है। ठीक है, तो इधर में क्या कनेक्शन किया है, इधर में है आपका ग्रीन और ब्लू जो है वो ग्राउंड के लिए है। ठीक है, तो ये ग्रीन और ये ब्लू ग्राउंड के लिए, और इधर में वाइट एंड जो येलो है कलर फेड हो गया है, वाइट एंड येलो है, और लेफ्ट राइट के लिए। तो इधर देखिए तो एक चैनल तो सही लगा है, दूसरे चैनल को इसमें इन्होंने शॉर्ट कर दिया है। ठीक है, तो ये दिक्कत है, मसला है। तो इसलिए एक चैनल इसका बंद, बिल्कुल ही बंद पड़ा होगा, क्योंकि दूसरे चैनल में इनपुट नहीं जा रहा होगा, शॉर्टिंग तो हुआ है आउटपुट लाइन में। ठीक है, तो इसको हटा के हम बीच में लगा देंगे, इसको रहने देते हैं। ये जो है ये भी टूट गया है शायद, क्योंकि वायर बहुत पुराना हो गया है। इसको हम निकाल लेते हैं, बाद में अच्छे से इसको जोड़ेंगे। तो यहाँ पे बाहर निकाल दिया हूँ, अच्छे से इसमें काम करेंगे। ठीक है, तो ये रही ग्राउंड का। ठीक है, नेगेटिव। तो यहाँ पे सोल्डिंग का काम हो चुका है। ठीक है, सब कुछ यहाँ पे ओके हो चुका है। तो जो जो स्क्रू लगाना है लगा लेते हैं और चेक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो जो वायरिंग करना था, फिटिंग करना था, कर लिया हमने। ठीक है, ये फिटिंग हो चुका है। ठीक है, जो जो चीज़ दिखाया था वहाँ पे काम हुआ है। ठीक है, यहाँ पे एक सोल्डरिंग छूटा था, उसको काम हुआ है। नीचे में यहाँ पे रेड का जो है इनपुट यहाँ से आ रहा था। ठीक है, इनपुट तो ये सिंगल लाइन में आ रहा था, लेकिन यहाँ पे जो इनपुट में ये आके डायरेक्ट इसमें पोटेंशियोमीटर में गया है। ब्लू वाली वायर पोटेंशियोमीटर जो 2 वायर निकला है आउटपुट के लिए, और 2 चैनल में निकला है, और
वो यहाँ से ही शॉर्ट कर दिए हैं, इनपुट में 2 चैनल को शॉर्ट कर दिए हैं और ग्राउंड वाला शॉर्ट है आपस में, और जो आउटपुट का जो 2 वायर है वो डायरेक्ट आके यहाँ पे इनपुट वायर 2 चैनल वो भी शॉर्ट है, ठीक है। यानी कि 2 चैनल को कंबाइन किया गया और आउटपुट में यहाँ पे 2 चैनल के लिए वायर गया था, ये भी इधर चैनल को शॉर्ट कर दिया था, ठीक है। और ये प्लस माइनस का है, ठीक है। तो इस तरह से इतना ही है। तो चलिए दोस्तों इसको टेस्ट करते हैं और देखते हैं इसमें आउटपुट हो रहा है कि नहीं, ठीक है। 2 चैनल में आउटपुट हो रहा है कि नहीं देखेंगे। और स्पीकर, ये स्पीकर लेंगे, छोटी सी स्पीकर लूँगा और छोटी सी स्पीकर को भी मैं 2 वायर लगा देता हूँ। ये जो है ये सॉकेट वाला वायर है जो कि इसमें इनपुट होगा नहीं, ठीक है। तो इसको निकाल लेता हूँ और इसके जगह पे 2 वायर एक्स्ट्रा लगा लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने इनपुट का दे दिया हूँ LNB इनपुट, ठीक है। और इसमें वीडियो आउटपुट नहीं करूँगा और सिर्फ ऑडियो, ठीक है। ये स्पीकर का वायर मैंने लगा दिया हूँ यहाँ से, ये गया है 2 ब्लू वायर इसमें, और ये जो बीच ग्राउंड का वायर है वो इसमें कॉमन रहेगा क्योंकि दोनों शॉर्टिंग ही है, ठीक है। तो सिर्फ ये वाली वायर को, ये लेफ्ट वाली वायर को निकाल के राइट वाली में लगा दूंगा तो ये दूसरी चैनल हो जाएगा, ठीक है। तो ये पावर सेक्शन है, पावर लाइन है, मैं इसमें इनपुट कराता हूँ पावर। तो लाइन दे दिया हूँ, वीडियो आ रहा है कि नहीं देखना पड़ेगा, ठीक है। तो वीडियो तो आ रहा है लेकिन ऑडियो इसमें भी आ रहा है, टीवी में ऑडियो आ रहा है, ठीक है, ठीक है। लेकिन इसमें स्पीकर में नहीं आ रहा है। एक मिनट, कहीं पे तो फॉल्ट है, क्यों नहीं बज रहा है। देखिए रीजन क्या है, क्योंकि मैंने बताया हूँ हर वीडियो में कहीं ना कहीं आपका रीजन होता ही होता है। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इनपुट दे रहा हूँ यहाँ पे, तो इनपुट वहाँ पे हो नहीं रहा है, ठीक है। देखिए बीच बीच में हो रहा नहीं हो रहा है, क्यों, क्या प्रॉब्लम है। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो 2 कैपेसिटर है ना, ये 2 कैपेसिटर लूज है, ठीक है। तो ये लूज होने से वजह से क्या हो रहा है कि यहाँ पे दिक्कत हो रहा है। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हाथ लगाया, अब देखिए, देखिए साउंड आ गया, सेम टू सेम है। मैं इसमें चैनल चेंज करूँगा यहाँ पे पीछे में, ठीक है। इसको निकाल के इधर दिया, ये देखिए, देखिए। तो यहाँ पे आपको सोल्डिंग करना है अच्छे से। दिक्कत था इस वाले चैनल में, देखिए, ठीक है। उंगली लगा रहा हूँ कैपेसिटर में, फिर ये हो रहा है, हिला देने से ये हट जा रहा है, ठीक है। तो ये जो है ये कंपनी वालों को देखना चाहिए, या कोई भी जो रिपेयर किया है उसको देखना चाहिए वो जो फॉल्ट है। इसलिए बोलता हूँ दोस्तों, वीडियो में आप ज़रूर देखिए, कहीं ना कहीं दिक्कत जो है वो सलूशन हो जाता है। थोड़ा सा प्रॉब्लम था, एक सोल्डिंग मारने से हो जाता काम, उनको शॉर्टिंग पॉटिंग करके क्या क्या करके रखे हुए हैं, ठीक है। और आपको लाइव दिखाता हूँ दोस्तों सोल्डिंग किस तरह से हुआ है। देखिए ये देखिए दोस्तों, सोल्डरिंग, ऐसा सोल्डरिंग नहीं होता है दोस्तों, ऐसा सोल्डरिंग काम नहीं करता है। ये जो नया नया सीखता है ना वही ऐसा सोल्डरिंग मारता है, और ऐसा सोल्डरिंग टिकता नहीं है। देखिए कितना कितना वायर इसमें है, ऐसा सोल्डरिंग नहीं टिकता है भाई। भले आप 2-4 पैसा ज़्यादा ले लीजिए लेकिन काम अच्छा वाला कीजिए, ठीक है। अब बजना चाहिए, ठीक है। ये देखिए, देखें, तो ये हो गया ना रेडी। चलिए सब अच्छे से सोल्डिंग कर लेते हैं, सब वायर में दिक्कत है। चलिए अब करेंगे बड़ी खबर का। गाजा इजराइल बॉर्डर पर आईडीएफ काफी सक्रिय है। गाजा बॉर्डर पर टैंकों की तैनाती भी बढ़ा दी गई है। गाजा पर किसी भी वक्त जमीनी हमला संभव है। देखिए हर दिशा से हमले हो रहे हैं और लगातार वॉर से ये दहलाने वाली तस्वीरें सामने आ रही हैं। और इस वक्त ये बड़ी खबर, जहां रेड डिफेंस फोर्स काफी सक्रिय है। गाजा इजराइल बॉर्डर पर काफी सक्रियता बढ़ा दी गई है और लगातार हलचल देखी जा रही है। गाजा बॉर्डर पर टैंकों की तैनाती भी बढ़ा दी।
तो आप दोस्तों छोटी सी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप सबको अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए दोस्तों। मिलता हूँ दोस्तों इस टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियो इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद दोस्तों, नमस्कार दोस्तों।